वेलकम गाइस। दिल्ली में कुछ जॉब्स निकली हैं जो कि पार्लियामेंट ऑफ इंडिया लोकसभा सेक्रेटेरिएट के अंडर है। इंगेजमेंट ऑफ लोकसभा, इसमें जो आपका क्राइटेरिया है, जो पीरियड ऑफ इंगेजमेंट है, सारी इसमें डिटेल आपको है। मैं आपको इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ें कुछ बता देता हूँ। जो एज होगी 22 से 58 साल की होगी। जो फीस होगी आपकी इस तरह होगी, देख लीजिए। सोशल मीडिया मार्केटिंग की ये जो है फीस है, ये सोशल मार्केटिंग जूनियर की, सीनियर कंटेंट राइटर मीडिया एनालिस्ट, जूनियर कंटेंट राइटर इन हिंदी 35, और जूनियर कंटेंट राइटर इन इंग्लिश। सोशल मीडिया मार्केटिंग जूनियर एसोसिएट, और ये मैनेजर इवेंट्स, जो इवेंट्स होते हैं उसका मैनेजर जो होगा। अब देखते हैं रिपोर्टिंग। ये हेल्थ कवर है जो इनका, आप इसको पढ़ सकते हैं टाइम लगा के। लीव जो होंगी आपको किस हिसाब से मिलती हैं, कितनी कैजुअल है कितनी पेड है, सारी इसमें आपको डिटेल मिल जाएगी। रेसिडेंशियल, नो रेसिडेंशियल अकोमोडेशन शैल बी प्रोवाइडेड फॉर द लोकसभा सेक्रेटेरिएट पूल। ठीक है जी। कंडक्ट रूल्स हैं इसमें। मैरिटल स्टेटस आपको बताना है। हाउ टू अप्लाई, हाउ कैन यू अप्लाई। द एप्लीकेंट्स आर टू बी सबमिटेड इन द प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट एज गिवन इन एनेक्सर बी। एप्लीकेशन कंप्लीट इन ऑल रिस्पेक्ट्स। यहाँ पे आपने भेजना है अकॉर्डिंग टू दिस। देखते हैं आगे। ये देखिए कुछ इसका ये क्राइटेरिया है। स्किल्स आपको जो मिनिमम एजुकेशन है, बैचलर इन एनी डिग्री, बिजनेस मैनेजमेंट, इंजीनियरिंग, मार्केटिंग और जर्नलिज्म, पब्लिक रिलेशंस में, इनमें से किसी में भी आपकी चलेगी। वर्क एक्सपीरियंस जो होगा 2 ईयर्स का होगा। डिज़ायरेबल मतलब कि ये हो तो काफ़ी अच्छी बात है, ना हो तो कोई बात नहीं, परंतु ये डिज़ायरेबल है इनके लिए। एबिलिटी टू वर्क इन फास्ट प्लेस्ड हाई प्रेशर इन्वायरमेंट, एक्सीलेंट मल्टीटास्किंग, ये सारी इनकी रिक्वायरमेंट है, आप इसको पढ़ सकते हैं। सोशल मीडिया की ये मिनिमम रिक्वायरमेंट है, ये इनकी डिज़ायरेबिलिटी है। ठीक है जी। ये जूनियर जो कंटेंट राइटर इन हिंदी है उसकी बैचलर डिग्री इन एनी डिसिप्लिन। और आगे देखते हैं हम इसमें क्या इंपॉर्टेंट चीज़। ये है वो एनेक्सर बी जिसकी हम बात कर रहे थे। आपने ये परफॉर्मा प्रॉपर तरीके से भरना है, ईच इंस्ट्रक्शंस को ध्यान से फिल करके ही आगे भेजना है। ये जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं, ठीक है जी, जो बेसिक चीज़ें होती हैं जो हर फॉर्म में होती हैं जी, वो है। इस तरह आप इसको अप्लाई करके भेज सकते हैं। जो नंबर ऑफ़ पोस्ट्स हैं मैं आपको बता देता हूँ। जो नंबर ऑफ़ पोस्ट्स हैं वो 11 हैं।